हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज सुबह सुबह का ट्रैक है। चलिए चलते हैं फिर काटलधरा वाटरफॉल में। ठीक है, तो सुबह सुबह वैसे तो 7 बजे मैं घर से निकली थी। तो अभी मेरे पीछे बहुत ही बढ़िया सीन है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सीन, पूरा फॉगी फॉगी वेदर है। यहाँ से 2 रास्ते हैं, जैसे कि काटलधरा वाटरफॉल के लिए अलग रास्ता जाता है यहाँ से, और राजमाची किला भी है फोर्ट। तो वहाँ पे भी अगर पॉसिबल होता है तो फिर चलते हैं वहाँ पे। ठीक है, नहीं तो फिर नेक्स्ट टाइम राजमाची करना होगा। हाँ तो गए, काफ़ी दिन हो गया मैंने ब्लॉग नहीं बनाया, तो आज सुबह से मैंने ये शुरू किया है। लेकिन वैसे तो एवरी संडे मेरा रहता ही है, नहीं जाऊँ तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो पहले तो मैं प्रेफर करती हूँ कि ट्रैकिंग करना है, और जितना भी मतलब मैं ट्रैवल कर पाऊँगी उतना मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ इन चीज़ों को। तो बाकी मेरे पीछे का सीन देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। लोग तो आना जाना वैसे कर रहे हैं यहाँ पे, पर ज़्यादा भीड़ नहीं है। और बारिश कंटिन्यू है लोनावाड़ा साइड में, तो आप जानते ही हो यहाँ का एरिया। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे मतलब खूब फॉग भी होता है, बारिश भी बहुत होती है, और क्राउड भी इतना अच्छा होता है ना, सही में ऑसम फीलिंग आती है यहाँ आके। गाइस मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे अगर आप जब भी आते हो तो रास्ता बहुत ही ख़राब है। तो मतलब पूरा मतलब मिट्टी ऐसे बह गई पानी से, और सब पत्थर पत्थर बचे यहाँ पे। तो बड़ी मुश्किल से हम गाड़ी यहाँ तक लेके आए हैं हमारी। अभी यहाँ से हमें पैदल जाना है अंदर जंगल की तरफ। ठीक है, जंगल की तरफ वहाँ जाके 1.5 घंटे का रास्ता हम क्रॉस करेंगे, और अगर पॉसिबल होता है तो राजमाची का भी आज ही करेंगे, क्योंकि वहाँ पे भी जाना है। हाँ तो गाइस ये देखिए, यहाँ पे ऐसी 2 टपरी लगेंगी, यहाँ से काटलधरा वाटरफॉल के लिए रास्ता जाता है। तो ये एक टपरी लगेगी यहाँ पे 2 मैंगो के पेड़ है, यहाँ के बीच में से रास्ता जाता है ऐसे। तो जंगल के अंदर से 1.5 घंटे का करीबन रास्ता है, तो वहाँ से चलते हैं। हाँ तो गाइज़, अगर आपको जो भी लगता है मेरे वीडियो को देख के, तो प्लीज़ मुझे गाइज़ कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। मैं आपके लिए इतने अच्छे वीडियोस लेके आती हूँ, और बहुत ही ज़्यादा मैं इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश कर रही हूँ। अभी फ़िलहाल के लिए मैं मतलब ऑफिशियली ज़्यादा तो कुछ नहीं कर पा रही हूँ, पर जैसे ही मेरे पास मेरा लैपटॉप आ जाता है तो फिर मैं ऑफिशियली सारी चीज़ें करूँगी, और अलग अलग तरीके से दिखाने की ज़रूर कोशिश करूँगी मैं। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो मैं सिनेमैटिक शॉट लेना ज़्यादा पसंद करती हूँ, क्योंकि नेचुरल ब्यूटी मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो मैं आपको भी वही दिखाना चाहूँगी।
तरीके से पेड़ों पे ऐसे बॉटल्स लगाए हैं। तो ये मार्किंग है कि आप नीचे की तरफ कैसे जा सकते हो रास्ते के लिए, पर बहुत ही डिफिकल्ट है गाइस। ये जितना आप देख रहे हो ना उतना ईजी है नहीं, बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो ये जो मार्किंग लगा है ये बहुत ही अच्छा है, हमें रास्ता समझ में तो भी आता है कि यहीं से जाना है। ये एक्चुअली हमारा मार्किंग है, देख सकते हैं कितना घना जंगल है, काफ़ी ज़्यादा। और वाटरफॉल का आवाज़ अभी भी आ रहा है, बहुत दूर तक आ रहा है। फाइनली गाइस ये काटलधरा वाटरफॉल में हम लोग आए हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त है और कितनी स्पीड से पानी नीचे गिर रहा है। वहाँ अंदर केव्स भी है पर वहाँ पे बहुत सारा पानी भरा हुआ है, तो बहुत ज़्यादा रिस्क भी है अंदर जाने के लिए। पानी का बैठा ये देख के हम लोग सोच रहे हैं कि मतलब वहाँ जाए या ना जाए। बहुत ज़्यादा पानी बढ़ रहा है क्योंकि बारिश कंटिन्यू है यहाँ पर।